हेलो गाइज, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करते अच्छे होंगे। मैं आपका दोस्त के कान्हा और आप देख रहे हैं कान्हा इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियर्स। दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, आज मेरे पास एम्पलीफायर रिपेयर होने के लिए आया है। जैसा कि आप देख सकते हैं, छोटा सा है और इसमें लाइन तो आ रही है लेकिन साउंड नहीं आ रही। दोस्तों, इसमें लाइन आ रही है, ब्लूटूथ कनेक्ट भी हो जा रहा है। इसमें ब्लूटूथ में शो कर रहा है, यानी ऑडियो चल रहा है, वो शो कर रहा है, जैसा कि आपको आगे दिखाएंगे। लेकिन स्पीकर मेरा जो है नहीं बज रहा है। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे वीडियो पर न्यू हो या फिर न्यू आए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और आइकन को प्रेस कर लो, ताकि जब भी मैं ऐसी वीडियो डालूँ तो सबसे पहले आपके फ़ोन में नोटिफिकेशन पहुँच जाए और आप आसानी से मेरी वीडियो को वॉच कर सको। तो चलिए दोस्तों, इसमें लाइन देकर देख लेते हैं। पहले ये हमने लाइन दे दिया और ये ब्लूटूथ में भी लाइन आ गया। इसमें लाइन हमने दे दिया और सबसे पहले हम इसका मोड चेंज कर लेते हैं दोस्तों, ब्लूटूथ मोड, क्योंकि ब्लूटूथ से हम इसको सॉन्ग देने वाले हैं। ये मेरा ब्लूटूथ मोड आ गया और हम मोबाइल से कनेक्ट कर लेते हैं। दोस्तों, आप देख सकते हैं ये मेरा कनेक्ट हो चुका है। तो आप देख सकते हैं मेरा वीडियो सॉन्ग प्ले हो चुका है और मेरा स्पीकर नहीं बज रहा है, जैसा कि हम इसको पीछे से कनेक्ट कर लिया हूँ और हमने साउंड को भी बढ़ा के देखना है। कोई कुछ काम नहीं कर रहा है दोस्तों, लाइन वगैरह सही है लेकिन स्पीकर नहीं। आप देख सकते हैं इसको जब हम ऐसे कर रहे हैं तो कटकटाने का आवाज़ आ रहा है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, इसको हम खोल लेते हैं। दोस्तों, अगर आपको खुद से ही घर में ऐसे छोटा मोटा एम्पलीफायर वगैरह रिपेयर करना हो तो आप खुद से ही मेरे वीडियो को देखकर आसानी से कर सकते हो। बट आपके पास कंपोनेंट मौजूद होना चाहिए, जैसा कि सोल्डरिंग आयरन, रंग पेस्ट, टेस्टर और जो कंपोनेंट ख़राब होगा। अगर आपने ये सब सारी चीज़ इकट्ठा कर लिया तो मेरे वीडियो को देखकर आप खुद से ही घर पर इसको रिपेयर कर सकते हैं। तो और अगर दोस्तों आपको इसको रिपेयर करने में परेशानी हो रहा है तो आप कमेंट में हमको पूछ सकते हैं, मैं पूरी रिप्लाई देता हूँ। और ना हो सके तो फिर हम लोगों से कांटेक्ट भी कर लेते हैं। तो अगर आपसे रिपेयर ना हो रहा हो कोई चीज़, जैसा कि हम वीडियो में बताते हैं कोई भी वीडियो में, तो अगर आपसे नहीं हो रहा है तो आप कमेंट कीजिए, हम आपको रिप्लाई देने का अवश्य प्रयास करूँगा। तो चलिए दोस्तों, इसको हम सबसे पहले खोल लेते हैं और देखते हैं फिर। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं इसको हम खोल लिए हैं और फिर हम एक बार लाइन देकर देख लेते हैं इसको। ये हमने लाइन दे दिया और ये मोड चेंज कर लेता हूँ, सॉन्ग को प्ले कर लेता हूँ। ये ब्लूटूथ मोड आ गया और हम कनेक्ट कर लेते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं ये कनेक्ट हो गई है और ये सॉन्ग को हम प्ले कर चुके हैं। और जब हम इसको इधर उधर टच करते हैं तो कुछ मतलब स्पीकर में साउंड आना चाहिए दोस्तों, कुछ नहीं आ रहा है मेरा। और ये मेरा देख सकते हैं मेरा ऐसे हीट हो रहा है, दोनों ऐसे हीट हो रहा है दोस्तों। हम उलट के देख लेते हैं इसको। ये मैंने लाइन दिया हुआ है दोस्तों, देख सकते हैं आप, कोई एरर नहीं है। कम से कम इसमें साउंड आना चाहिए कुछ, अगर मेरा ऐसे सही रहता तो। और ये मेरा लगातार हीट होता ही जा रहा है ऐसी। तो दोस्तों, इसमें हम सबसे पहले ऐसी को दोनों चेंज करके देख लेते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम दोनों ऐसी को चेंज कर लेते हैं, उसके बाद हम फाइनली आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं ये पुराने वाली ऐसी है, एक को हम काट के निकाल दिए, ये नहीं निकल रही थी तो। और आप देख सकते हैं दोस्तों, ये फट भी गई थी एक ठो, और ये हीट हो रहा था दोनों, तो एक फट गई है। और हमने इसमें न्यू ऐसी डाल चुका हूँ। तो चलिए हम देख लेते हैं लाइन देकर कि मेरा प्रॉब्लम ठीक हुआ या नहीं ठीक हुआ। तो चलिए एक बार लाइन दे लेते हैं। तो चलिए दोस्तों, लाइन दे लेते हैं। आप देख सकते हैं लाइन दे दिए। AUX input mode up. आप देख सकते हैं दोस्तों, स्पीकर में साउंड आने लगी। हम मोड चेंज कर लेते हैं इसका। The Bluetooth. आपको सुनाई दे रहा होगा दोस्तों, ब्लूटूथ मोड का साउंड आया और हमें इसमें ऑडियो इन करना है। दोस्तों, ये कनेक्ट हो चुकी है और हम सॉन्ग को प्ले करता हूँ। आप देख सकते दोस्तों, ये साउंड आ रही है।
साउंड को हम फुल कर लेते थोड़ा। सामने देख सकते हैं दोस्तों ये साउंड आ रही है, ये वॉल्यूम कंट्रोल भी हो रही है, ये बास है मेरा, DJ control. ये ट्रेबल है मेरा। DJ control. DJ control. तो दोस्तों आपने देखा कि इसकी आईसी खराब हो गई थी, जिसके कारण मेरा साउंड नहीं आ रहा था, बज नहीं रहा था। तो हमने इसका आईसी दोनों चेंज कर दिया तो मेरा प्रॉब्लम ठीक हो गया। तो दोस्तों अगर थोड़ी सी आपने हिम्मत कर ली और कंपोनेंट को इकट्ठा कर ली तो खुद से ही आप घर पर इसको रिपेयर कर सकते हो। और अगर आपको रिपेयर करने में परेशानी हो रही है तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं रिप्लाई देने का कोशिश करूँगा और अवश्य रिप्लाई दूंगा। और ना हो सके तो हम आपसे कॉन्टैक्ट भी करने का कोशिश करूँगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। लास्ट में जाते जाते फिर कहना चाहूँगा दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो और आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि जब भी मैं ऐसी वीडियो डालूँ तो सबसे पहले आपके फ़ोन में नोटिफिकेशन पहुँच जाए और आसानी से आप मेरी वीडियो को वॉच कर सको। DJ control.